जेनेसिस 36 चैप्टर 37 चैप्टर हम पढ़ेंगे किंग्स जेम्स वर्शन में से, और फिर पढ़ेंगे हिंदी में बीएसआई बाइबल में से। जेनेसिस 36 चैप्टर 37 चैप्टर रिबांति खापा अखासी हिकम्ब ओश्कर खासे बिरखती नरबहंतरहसा ज्वेहतकिन बा अजी ही के बर रखे सी हां तो खो बुरो खोस्ता। धन्यवाद करते हैं परमेश्वर के आत्मा, हमें वचन समझाने के लिए सिखाने के लिए तेरा धन्यवाद करते हैं। अभी भी परमेश्वर पिता इन बाइबल रीडिंग के समय में जितने वचन हमारी समझ में नहीं आते हैं और हम जस्ट पढ़ते हुए जाते हैं, फिर भी हम विश्वास करते हैं वो वचन खोएंगे नहीं, और पिता तो उसे समय समय के अनुसार हमें उसे प्रकट करके देगा और समझाएगा सिखाएगा और हमें उसके अधीन लाएगा, हमारे आज्ञा पालन को बढ़ाएगा। परमेश्वर के राज्य के फलों में पिता हम फल देने वाले बनेंगे। नासरी यीशु मसीह के नाम में मांगते हैं पिता पवित्र आत्मा कि हमें सिखा वचन, हमें समझा और हमारी सहायता कर इन वचनों को समझने में। नासरी यीशु मसीह के नाम में मांगते हैं पिता, सुन और कबूल कर। आमेन आमेन आमेन। जेनेसिस चैप्टर 36 हम पढ़ेंगे किंग्स जेम्स वर्शन में से। एसाव फैमिली इन कैनान। He removed to Mount Seir, his sons, the dukes which descended of his sons, the sons and dukes of Seir, the kings of Edom. First verse. Now these are the generations of Esau, who is Edom. Esau took his wives of the daughters of Canaan, Ada, the daughter of Elon, and Hittite, and Aholibama, the daughter of Anna, the daughter of Zibion the Hivite, and Bashemath, Ishmael's daughter, sister of Nebajoth, and Ada bare to Esau Eliphaz, and Bashemath bare Reuel, and Aholibama bare Jeosh and Jalam and Korah. These are the sons of Esau, which were born unto him in the land of Canaan. And Esau took his wives and his sons and his daughters and all the persons of his house and his cattle and all his beasts and all his substance which he had got in the land of Canaan, and went into the country from the face of his brother Jacob, for their riches were more than that they might dwell together, and the land wherein they were strangers could not bear them because of their cattle. Thus dwelt Esau in Mount Seir. Esau is Edom, and these are the generations of Esau, the father of Edomites in Mount Seir. These are the names of Esau's son: Eliphaz, the son of Ada, the wife of Esau; Reuel, the son of Bashemath, the wife of Esau. And the sons of Eliphaz were Teman, Omar, Zepho, and Gatam, and Kenaz. And Tinna was concubine to Eliphaz, Esau's son, and she bare to Eliphaz Amalek. These were the sons of Ada, Esau's wife. And these are the sons of Reuel, Nahath, and Zerah, Shammah, and Mijah. These were the sons of Bashemath, Esau's wife. And these were the sons of Aholibama, the daughter of Anna, the daughter of Zibion, Esau's wife. And she bare to Esau Jeush and Jalam and Korah. These were dukes of the sons of Esau, the sons of Eliphaz, the firstborn son of Esau: Duke Teman, Duke Omar, Duke Zepho, Duke Kenaz, Duke Korah, Duke Gatam, and Duke Amalek. These are the dukes that came of Eliphaz in the land of Edom. These were the sons of Ada, and these are the sons of Reuel,
Esau's son Duke Nahath, Duke Zerah, Duke Shammah, Duke Mizrah. These are the dukes came of Reuben, the land of Edom. These are the sons of Bashemath, Esau's wife. And these are the sons of Aholibamah, Esau's wife. Duke Jeosh, Duke Jalam, Duke Korah. These were the dukes that come to Aholibamah, the daughter of Anna, Esau's wife. These are the sons of Esau, who is Edom, and these are their dukes. These are the sons of Seir the Horite, who inhabited the land Lotan and Shobal and Zibeon and Anna and Dishon and Ezer and Dishan. These are the dukes of the Horites, the children of the Seir in the land of Edom. And the children of Lotan were Hori and Haman, Himam. And Lotan's sister was Timna. And the children of Shobal were this, Alvan and Manahath, and Ebal, Shippo, and Onam. And these are the children of Zibeon, both Aja and Anna. This was that Anna that found the mules in the wilderness as he fed the asses of Zibeon, his father. And the children of Anna were this, Dishon and Aholibamah, and Aholibamah, the daughter of Anna. And these are the children of Dishon, Hemdan, and Eshan, and Ethran, and Cheran. The children of Ezer are this, Bilhan, and Zavan, and Akan. The children of Dishan are this, Uz, and Aran. These are the dukes that come of the Horites, Duke Lotan, Duke Shobal, Duke Zibeon, Duke Anna, Duke Dishon, Duke Ezer, Duke Dishan. These are the dukes that come of Hori among their dukes in the land of Seir. And these are the kings that reigned in the land of Edom before there reigned any king over the children of Israel. And Bela, the son of Beor, reigned in Edom, and the name of his city was Dinhabah. And Bela died, and Jobab, the son of Zerah of Bozrah, reigned in his stead. And Jobab died, and Husham of the land of Temani reigned in his stead. And Husham died, and Hadad, the son of Bedad, who smote Midian in the field of Moab, reigned in his stead, and the name of his city was a wit. And Hadad died, and Hadad died, and Samla of Masreka reigned in his stead, and Samla died, and Saul of Rehoboth by the river reigned in his stead, and Saul died, and Balhanam, the son of Achbor, reigned in his stead, and Balhanon, the son of Achbor, died, and Hadar reigned in his stead, and the name of his city was Pau, and his wife's name was Mehetabel, the daughter of Matred, the daughter of Mizahab. And these are the names of the dukes that came of Esau according to their families after their places by their names. Duke Timna, Duke Alva, Duke Jetheth, Duke Aholibamah, Duke Elah, Duke Pinon, Duke Kinaj, Duke Timman, Duke Mibzar, Duke Magdiel, Duke Iram. These be the dukes of Edom according to their habitations in the land of their possessions. He is Esau, the father of the Edomites. Chapter 37. Joseph hated of his brethren. His two dreams, his brethren conspire his death. He is cast into a pit. They sell him to the Ishmaelites, who sell him to Potiphar in Egypt.
First verse. And Jacob dwelt in the land wherein his father was a stranger, in the land of Canaan. These are the generations of Jacob. Joseph, being 17 years old, was feeding the flock with his brethren, and the lad was with the sons of Bilhah and with the sons of Zilpah, his father's wives. And Joseph brought unto his father their evil report. Now Israel loved Joseph more than all his children, because he was the son of his old age. And he made him a coat of many colors. And when his brethren saw that their father loved him more than all his brethren, they hated him and could not speak peaceably with unto him. And Joseph dreamed a dream, and he told of his, and he told it his brethren, and they hated him yet the more. And he said unto them, "Hear, I pray you, this dream which I have dreamed. For behold, we were binding sheaves in the field, and lo, my sheaf arose and also stood upright. And behold, your sheaves stood round about and made obeisance to my sheaf." And his brethren said to him, "Shalt thou indeed reign over us, or shalt thou indeed have dominion over us?" And they hated him yet the more for his dreams and for his words. And he dreamed yet another dream, and told it his brethren, and said, "Behold, I have dreamed a dream more, and behold, the sun and the moon and the 11 stars made obeisance to me." And he told it to his father and to his brethren. And his father rebuked him and said unto him, "What is this dream that thou hast dreamed? Shall I and thy mother and thy brethren indeed come to bow down ourselves to the earth?" And his brethren envied him. But his father observed the saying. And his brethren went to feed their father's flock in Shechem. And Israel said unto Joseph, "Do not thy brethren feed the flock in Shechem? Come, and I will send thee unto them." And he said to him, "Here am I." And he said to him, "Go, I pray thee, see whether it be well with thy brethren and well with the flocks, and bring me word again." So he sent him out of the vale of Hebron, and he came to Shechem. And a certain man found him, and behold, he was wandering in the field. And the man asked him, saying, "What seekest thou?" And he said, "I seek my brethren. Tell me, I pray thee, where they feed their flocks." And the man said, "They are departed hence, for I heard them say, 'Let us go to Dothan.'" And Joseph went after his brethren and found them in Dothan. And when they saw him afar off, even before he came near unto them, they conspired against him to slay him. And they said one to another, "Behold, this dreamer cometh. Come now therefore, and let us slay him, and cast him into some pit, and we will say some evil beast hath devoured him, and we shall see what will become of his dreams." And Reuben heard it, and he delivered him out of their hands, and said, "Let us not kill him." And Reuben said unto them, "Shed no blood, but cast him into this pit that is in the wilderness, and lay no hand upon him, that he might rid him out of their hands, to deliver him to his father again." And it came to pass, when Joseph was come unto his brethren, that they stripped Joseph out of his coat of many colors that was on him. And they took him and cast him into a pit, and the pit was empty. There was no water in it. And they sat down to eat bread. And they sat down to eat bread, and they lifted up their eyes and looked, and behold, a company of Ishmaelites came from Gilead with their camels bearing spicery and balm and myrrh, going to carry it down to Egypt. And Judah said unto his brethren, "What profit is it if we slay our brother and conceal his blood? Come, and let us sell him to the Ishmaelites, and let not our hand be upon him, for he is our brother and our flesh." And his brethren were content.
Then there passed by Midianites merchant men, and they drew and lifted up Joseph out of the pit, and sold Joseph to the Ishmaelites for 20 pieces of silver. And they brought Joseph into Egypt. And Reuben returned unto the pit, and behold, Joseph was not in the pit, and he rent his clothes, and he returned unto his brethren, and said, "The child is not, and I, whither shall I go?" And they took Joseph's coat, and killed a kid of the goats, and dipped the coat in the blood, and they sent the coat of many colors, and they brought it to their father, and said, "This we found. Now know now whether it be thy son's coat or no." And he knew it, and said, "It is my son's coat. An evil beast hath devoured him." Joseph is without doubt rent in pieces. And Jacob rent his clothes, and put sackcloth upon his loins, and mourned for his son many days. And all his sons and all his daughters rose up to comfort him, but he refused to be comforted, and he said, "For I will go down into the grave unto my son mourning." Thus his father wept for him, and the Midianites said him unto Egypt, unto Potiphar, an officer of Pharaoh's and captain of the guard. हम हिंदी में पढ़ेंगे BSI बाइबल में से। उत्पत्ति 36 अध्याय 37 अध्याय हम पढ़ेंगे। 36-37 BSI बाइबल में से पहले वचन से पढ़ेंगे। 36 अध्याय पहले वचन से। रिदाने में खसी इखम्ब ओशकर खासी हिल्लर बहता न माहू लरहा से लहदो ललाह खासी बितिन अरबाह खासे बुन तो हसा। एसाव की वंशावली। एसाव जो एदोम भी कहलाता है, उसकी यह वंशावली है। एसाव ने तो कनानी लड़कियां ब्याह ली, अर्थात हित्ती एलोन की बेटी आदा को और अहलोबिमा जो को जो अना की बेटी और हिवी सिबोन की नातिन थी। फिर उसने इश्माल की बेटी बासमत को भी, जो नबायोत की बहन थी, ब्याह लिया। आदा ने एसाव के द्वारा एलीपज को और बासमत ने रूएल को जन्म दिया, और ओहोलीबामा ने योश और यालाम और कोरह को उत्पन्न किया। एसाव के ये ही पुत्र कनान देश में उत्पन्न हुए। तब एसाव अपनी पत्नियों और बेटे बेटियों और घर के सब प्राणियों और अपनी भेड़ बकरी और गाय बैल आदि सब पशुओं निदान अपनी सारी संपत्ति को, जो उसने कनान देश में संचित की थी, लेकर अपने भाई याकूब के पास से दूसरे देश को चला गया, क्योंकि उनकी संपत्ति इतनी हो गई थी कि वे इकट्ठे न रह सके, और पशुओं की बहुतायत के कारण उस देश में जहां वे परदेशी होकर रहते थे वे समा न सके। एसाव जो एदोम भी कहलाता है, सेईर नामक पहाड़ी देश में रहने लगा। सेईर नामक पहाड़ी देश में रहने वाले एदोमियों के मूल पुरुष एसाव की वंशावली यह है। एसाव के पुत्रों के नाम ये है, अर्थात एसाव की पत्नी आदा का पुत्र एलिया एलीपज, और उसी एसाव की पत्नी बासमत का पुत्र रूएल। एलीपज के ये पुत्र हुए, अर्थात तेमान, ओमार, सपो, गाताम और कनज। एसाव के पुत्र एलीपज के तिमना नामक एक रखेल थी, जिसने एलीपज के द्वारा अमालेक को जन्म दिया। एसाव की पत्नी अदा के वंश में यही हुए। रूएल के ये पुत्र हुए, अर्थात नहर, जेरह, शम्मा और मिज्जा। एसाव की पत्नी बासमत के वंश में ये ही हुए। अहोलियाबामा जो एसाव की पत्नी और सिबोन की नातिन और अना की बेटी थी, उसके ये पुत्र हुए, अर्थात उसने एसाव के द्वारा योश, यालाम और कोरह को जन्म दिया। एसाव वंशियों के अधिपति ये हुए, अर्थात एसाव के जेठे एलीपज के वंश में से तेमान अधिपति, ओमार अधिपति, समो अधिपति, कनज अधिपति, कोरह अधिपति, गादाम अधिपति, अमालेक अधिपति, एलीपज वंशियों
में से एदोम देश में यही अधिपति हुए और यही आदा के वंश में हुए। एसाव के पुत्र रुएल के वंश में ये हुए, अर्थात नहत अधिपति, जेरह अधिपति, शम्मा अधिपति, मिर्जा अधिपति। रुएल वंशियों में से एदोम देश में से ही अधिपति हुए और ये ही एसाव की पत्नी बासमत के वंश में हुए। एसाव की पत्नी अहोलीबामा के वंश में ये हुए, अर्थात योश अधिपति, यालाम अधिपति, कोरह अधिपति, अना के बेटी अहोलीबामा जो एसाव की पत्नी थी उसके वंश में यही हुए। एसाव जो एदोम भी कहलाता है उसका वंश यही है और उनके अधिपति भी यही है। सेर के वंशावली। सेर जो होरी नामक जाति का था और उसके ये पुत्र उस देश में पहले से रहते थे, लोतान, शोबाल, शिबोन, अना, दिशोन, एसोर और दिशान। एदोम देश में सेर के यही होरी जाति वाले अधिपति हुए। लोतान के पुत्र होरी और हेमाम और हुए और लोतान की बहन तिमना थी। शोबाल के ये पुत्र हुए, अलवान, मनहत, एबाल, शपो और ओना। निदान के ये पुत्र हुए, अय्या और अना। यह वही अना है जिसको जंगल में अपने पिता सिबोन के गधों को चराते चराते गर्म पानी के झरने मिले। गदहों को चराते चराते गर्म पानी के झरने मिले। आना के दिशोन नाम पुत्र हुआ और उसी अना के अहोलीबामा नामक बेटी हुई। दिशोन के ये पुत्र हुए, हमदान, एशबान, एत्रान और करान। एसेर के ये पुत्र हुए, बिलहान, जवान और अकान। दिशान के ये पुत्र हुए, उस और अरान। होरियों के अधिपति ये हुए, लोतान अधिपति, शोबाल अधिपति, शिबोन अधिपति, अना अधिपति, दिशोन अधिपति, एसेर अधिपति, दिशान अधिपति। सेईर देश में होरी जाति वाले यही अधिपति हुए। एदोम के राजा। 31 वचन से आगे, फिर जब इसराइलियों पर किसी राजा ने राज्य न किया था तब भी एदोम के देश में ये राजा हुए। बोर के पुत्र बेला ने एदोम में राज्य किया और उसके राजधानी का नाम दिनहाबा है। बेला के मारने पर बोसरा निवासी जेरह का पुत्र योबाब उसके स्थान पर राजा हुआ। योबाब के मरने पर तिमानियों के देश का निवासी हुशान उसके स्थान पर राजा और हुआ। फिर हुशाम के मरने पर बदद का पुत्र हदद उसके स्थान पर राजा हुआ। यह वही है जिसने मिद्यानियों को मोआब के देश में मार लिया और उसकी राजधानी का नाम अबीत है। हदद के मरने पर मसरे का वासी समला उसके स्थान पर राजा हुआ। फिर समला के मरने पर शौल जो महानद के तट वाले रहोबोत नगर का था वह उसके म्यान पर राजा हुआ। वह उसके स्थान पर राजा हुआ। शाऊल के मरने पर अकबोर का पुत्र बलहानान उसके स्थान पर राजा हुआ। अकबोर के पुत्र बलहानान के मरने पर हदर उसके स्थान पर राजा हुआ और उसकी राजधानी का नाम पाऊ है और उसकी पत्नी का नाम महत बल है जो मेजाहब की नातिन और मत्रेत की बेटी थी। ऐसा वंशियों के अधिपतियों के कुलों और स्थानों के अनुसार उनके नाम ये है, तिमना अधिपति, अल्बा अधिपति, यतेत अधिपति, अहोलीबामा अधिपति, एला अधिपति, पिनोन अधिपति, कनज अधिपति, तेमान अधिपति, मिबसार अधिपति, मगदियेल अधिपति, इराम अधिपति। एदोम वंशियों ने जो देश अपना कर लिया था उसके निवास स्थानों में उनके ये ही अधिपति हुए। एदोमी जाति के मूल पुरुष एसाव है। 37 अध्याय, यूसुफ और उसके भाई। पहले वचन से, याकूब तो कनान देश में रहता था जहाँ उसका पिता परदेशी होकर रहा था। याकूब के वंश का वृत्तांत यह है। यूसुफ 17 वर्ष का होकर अपने भाइयों के संग भेड़ बकरियों को चराता था और वह लड़का अपने पिता की पत्नी बिलहा और जिल्पा के पुत्रों के संग रहा करता था और उनकी बुराइयों का समाचार अपने पिता के पास पहुंचाया करता था। इसराइल अपने सब पुत्रों से बढ़ के यूसुफ से प्रीति रखता था क्योंकि वह उसके बुढ़ापे का पुत्र था और उसने उसके लिए एक रंग बिरंगी अंगरखा बनवाया। परंतु जब उसके भाइयों ने देखा कि हमारे पिता
हमारा पिता हम सब भाइयों से अधिक उसी से प्रेम रखता है, तब वे उससे बैर करने लगे और उसके साथ ठीक से बात भी नहीं करते थे। यूसुफ ने एक स्वप्न देखा और अपने भाइयों से उसका वर्णन किया, तब वे उससे और भी द्वेष करने लगे। उसने उनसे कहा जो स्वप्न मैंने देखा है उसे सुनो। हम लोग खेत में फूले बांध रहे हैं और क्या देखता हूँ कि मेरा पुला उठकर सीधा खड़ा हो गया। जब तुम्हारे पुलों ने मेरे पुले को चारों तरफ से घेर लिया और उसे दंडवत किया, तब उसके भाइयों ने उससे कहा, क्या सचमुच तू हमारे ऊपर राज्य करेगा या क्या सचमुच तू हम पर प्रभुता करेगा? इसलिए वे उसके स्वप्नों और उसकी बातों के कारण उससे और भी अधिक बैर करने लगे। और उसने एक और स्वप्न देखा और अपने भाइयों से उसका भी यो वर्णन किया, सुनो मैंने एक और स्वप्न देखा है कि सूर्य और चंद्रमा और 11 तारे मुझे दंडवत कर रहे हैं। इस स्वप्न का उसने अपने पिता और भाइयों के वर्णन के किया। तब उसने पिता ने उसको डांट कर कहा, यह कैसा स्वप्न है जो तूने देखा है? क्या सचमुच मैं और तेरी माता और तेरे भाई सब जाकर तेरे आगे भूमि पर गिर के दंडवत करेंगे? उसके भाई उससे डाह करते थे, पर उसके पिता ने उसके इस वाचा को स्मरण रखा। यूसुफ का बेचा जाना, 12 वचन से आगे। उसके भाई अपने पिता की भेड़ बकरियों को चराने के लिए शकेम को गए। तब इसराइल ने यूसुफ से कहा, तेरे भाई शकेम ही में भेड़ बकरी चरा रहे होंगे, इसलिए जा, मैं तुझे उनके पास भेजता हूँ। उसने उससे कहा, जो आज्ञा, मैं हाजिर हूँ। उसने उससे कहा, जा अपने भाइयों और भेड़ बकरियों का हाल देख आ कि वे कुशल से तो है, फिर मेरे पास समाचार ले आ। अतः उसने उसको हेब्रोन की तराई में विदा कर दिया और वह शकेम में आया। फिर एक मनुष्य ने उसको मैदान में इधर उधर भटकते हुए पाकर उससे पूछा, तू क्या ढूंढता है? उसने कहा, मैं अपने भाइयों की को ढूंढता हूँ। कृपया मुझे बता कि वे भेड़ बकरियों को कहाँ चरा रहे हैं। उस मनुष्य ने कहा, वे यहाँ से चले गए हैं और मैंने उनको यह कहते सुना, आओ हम दोतान को चले। इसलिए यूसुफ अपने भाइयों के पीछे दोतान को चला और उन्हें दोतान में पाया। जो ही उन्होंने उसे दूर से आते देखा तो उसके निकट आने के पहले ही उसे मार डालने का षड्यंत्र रचा और वे आपस में कहने लगे, देखो वह स्वप्न देखने वाला आ रहा है, इसलिए आओ हम उसको घात करके किसी गड्ढे में डाल दें और वह यह कह देंगे कि कोई बनैला पशु उसको खा गया, फिर हम देखेंगे कि उसका स्वप्न का क्या फल होगा। यह सुन के रूबेन ने उसको उनके हाथ से बचाने के विचार से कहा, हम उसको प्राण से तो न मारे। फिर रूबेन ने उनसे कहा, लहू मत बहाओ, उसको जंगल के इस गड्ढे में डाल दो और उस पर हाथ मत उठाओ। वह उसको उनके हाथ से छुड़ाकर पिता के पास फिर पहुंचाना चाहता था। इसलिए ऐसा हुआ कि जब यूसुफ अपने भाइयों के पास पहुंचा, तब उन्होंने उसका रंग बिरंगी अंगरखा जिसे वह पहने हुए था उतार लिया और यूसुफ को उठाकर गड्ढे में डाल दिया। वह गड्ढा सूखा था और उसमें कुछ जल न था। तब वे रोटी खाने बैठ गए और आंखें उठाकर क्या देखा कि इश्माइलियों का एक दल ऊंटों पर सुगंध द्रव्य बलसान और गंधरस लादे हुए गिलाद से मिस्र को चला जा रहा है। तब यहूदा ने अपने भाइयों से कहा, अपने भाई को घात करने और उसका खून छिपाने से क्या लाभ होगा? आओ हम उसे इश्माइलियों के हाथ बेच डालें और अपना हाथ उस पर न उठाएं, क्योंकि वह हमारा भाई और हमारे ही हड्डी और मांस है। और उसके भाइयों से उसकी बात मान ली।
तब मिद्यानी व्यापारी उधर से होकर उनके पास पहुंचे। अतः यूसुफ के भाइयों ने उसको उस गड्ढे में से खींच के बाहर निकाला और इश्माइलियों के हाथ चांदी के 20 टुकड़ों में बेच दिया और वे यूसुफ को मिस्र ले गए। रूबेन ने गड्ढे पर लौटकर क्या देखा कि यूसुफ गड्ढे में नहीं है, इसलिए उसने अपने वस्त्र फाड़े और अपने भाइयों के पास लौटकर कहने लगा, लड़का तो नहीं है, अब मैं किधर जाऊं। तब उन्होंने यूसुफ का अंगरखा उसे अंगरखा लिया और एक बकरे को मार के उसके लहू में उसे डुबो दिया और उन्होंने उस रंग बिरंगे अंगरखे को अपने पिता के पास भेजकर कहला दिया, यह हमको मिला है, अतः देखकर पहचान ले कि यह तेरे पुत्र का अंगरखा है कि नहीं। उसने उसको पहचान लिया और कहा, हाँ, यह मेरे ही पुत्र का अंगरखा है, किसी दुष्ट पशु ने उसको खा लिया है, निसंदेह यूसुफ फाड़ डाला गया है। तब याकूब ने अपने वस्त्र फाड़े और कमर में टाट लपेटा और अपने पुत्र के लिए बहुत दिनों तक विलाप करता रहा। उसके सब बेटे बेटियों ने उसको शांति देने का प्रयत्न किया, पर उसको शांति न मिली और वह यही कहता रहा, मैं तो विलाप करता हुआ अपने पुत्र के पास अधोलोक में उतर जाऊंगा। इस प्रकार उसका पिता उसके लिए रोता ही रहा। इस बीच मिद्यानियों ने पुस्तक को मिस्र में ला इस बीच मिद्यानियों ने यूसुफ को मिस्र में ले जाकर पुतिपर नामक फिरौन के एक हकीम और अंगरक्षकों के प्रधान के हाथ बेच डाला। थैंक यू जीसस, धन्यवाद खुदा परमेश्वर, तेरे वचन हम समझ पाए ऐसा अनुग्रह कर। ये वचन हमारे अंदर रुके रहने दे और समय समय के साथ तू हमें इसके प्रकाशन देने के लिए मांगती हूँ। नासरी यीशु मसीह के नाम में हमें फिट एंड फिक्स कर ईश्वरीय रचना में लेकर आ। नासरी यीशु मसीह के नाम में मांगते हैं पिता, सुन और कबूल कर। आमीन, आमीन, आमीन। 2 years बाइबल रीडिंग प्लान, 2 साल का बाइबल रीडिंग प्लान, एक्ट्स 9 चैप्टर 21 वर्स से 31 वर्स, जोब 1 चैप्टर 2 चैप्टर। 2 साल का बाइबल रीडिंग प्लान, प्रेरितों के काम 9 अध्याय 21 वचन से 31 वचन और अय्यूब की पुस्तक 1 अध्याय 2 अध्याय। हम अकेले में पर्सनल टाइम व्यक्तिगत समय में इन वचनों को पढ़ना है और ये वचन हम पर्सनली इसीलिए पढ़ रहे हैं क्योंकि हम चाहते हैं परमेश्वर हमारे पर्सनल जीवन के अंदर से बातें सिखाए हमको। और निश्चित है कि हमने, ज़रूरी नहीं कि सबने ही ऐसे पर्सनल टाइम में पढ़ना है, हमने फैसला किया क्योंकि हम अपने व्यक्तिगत जीवन में सुधार लाना चाहते हैं, लेकिन बाकी कोई दूसरे पढ़ रहे हैं तो वो अपने मर्जी से इस सिस्टम को पढ़ सकते हैं, 2 साल के बाइबल रीडिंग प्लान को अपने तरीके से पढ़ सकते हैं। और निश्चित यही करना है, परमेश्वर का आत्मा हमें वचन सिखाना है और हमने निश्चित पवित्र आत्मा का लाभ भी उठाना है। प्रभु यीशु मसीह हम सबके साथ बना रहे। आमेन, आमेन, आमेन। प्रभु यीशु मसीह हमें वचनों में फिट एंड फिक्स कर, ईश्वरीय रचना में, डिवाइन ऑर्डरलीनेस में लेकर आ। नासरी यीशु मसीह के नाम में विनती करते हैं, सुन और कबूल कर पिता। आमेन, आमेन, आमेन।